ऐसे ही हेल्थ टिप्स वाले वीडियो फ्री में देखने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन को दबाएं और बेल आइकॉन पर क्लिक करें और वीडियो को लाइक करें। अदरक गले से जुड़ी किसी भी समस्या में बहुत फायदेमंद होता है। अदरक आपको हर रसोई में बड़ी आसानी से मिल जाएगा। यह डाइजेशन को ठीक रखता है और पेट की बीमारियों में भी फायदेमंद है। पर क्या आप जानते हैं कि अदरक के टुकड़े के साथ जरा सा नमक खाने से इसका फायदा दोगुना हो जाता है और कफ या बलगम की समस्या से तुरंत राहत मिलती है। क्या करता है अदरक? अदरक श्वास नली के संकुचन में हो परेशानी से निजात दिलाता है, जिससे सूखी खांसी से निपटने में मदद मिलती है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गले और सांस लेने वाली नली में जमा टॉक्सिन को साफ करता है और कफ को बाहर निकालता है। यही नहीं, अदरक में ऐसे गुण भी पाए जाते हैं जो अस्थमा और ब्रोंकाइटिस को दूर करने में लाभदायक होते हैं। यदि अदरक में नमक मिला दिया जाए तो इसकी ताकत दोगुनी बढ़ जाती है, क्योंकि नमक गले में फंसे म्यूकस को निकालने में तेजी से मदद भी करता है और बैक्टीरियल ग्रोथ को भी रोकता है। अदरक और नमक। अदरक को छीलकर धो लें और छोटे पीस में काटें। फिर उस पर थोड़ा सा नमक छिड़कें। अब इसे चबाएं और इसका रस निगल लें। उसके बाद शहद चाटना ना भूलें, जिससे इसका स्वाद गायब हो जाए। अदरक और नमक को एक साथ चबाने से बहुत ज्यादा असर होता है। इसका स्वाद बहुत कसला होता है, इसलिए बहुत से लोग इस तरह इसे नहीं खा पाते। इसलिए आप चाहें तो इसका काढ़ा बनाकर भी पी सकते हैं। अदरक का काढ़ा बनाकर भी पीने से उतना ही फायदा होगा। तो अगर आप इसे ऐसे ही चबाने में असमर्थ है तो परेशान न हों। इसे बनाने के लिए एक गिलास खौलते हुए पानी में थोड़े से अदरक के टुकड़े डालें और चुटकी भर नमक मिलाएं। फिर पानी को आधा हो जाने तक खौलाएं और गैस बंद कर दें। फिर इसे छानकर रख लें और जब यह पीने लायक ठंडा हो जाए तब इसे पी लें। इससे आपका कफ, बलगम, खांसी और जुकाम आदि से तो राहत मिलेगी ही और पेट भी साफ रहेगा, जिससे आपसे सभी तरह की बीमारियां कोसों दूर रहेंगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और फेसबुक, ट्विटर और व्हाट्सएप पर शेयर कीजिए और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए।